चलाते हैं। ये देखिए गाइस, हमारी ये हाल है। और इस छोटू का तो देखिए हाल, चिगली हाल हो गया है। मैंने कहा ना गाइस, फनी होगा व्लॉग और बहुत फनी है और देखिएगा बहुत मजा आ रहा है। गाइस पैसे बहुत कम हो गई है बारिश और अब देखिएगा मेरी साइकिल का कमाल। मेरी साइकिल गिरने जा रही है। मैंने गलती कर दिया। आप लोग जितने भी मेरे चैनल पर नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब लाजमी करें और कमेंट तो जरूर ही करिए। और आज के लिए इतना ही बस। टाटा बाय बाय। मैंने कहा था ना इंटरेस्टिंग वीडियो होगी। टाटा बाय बाय। टाटा बाय बाय। सी यू। वाच टेक केयर। और गाइस एक और बात, वो जो मैंने जबान निकाली उसके लिए सॉरी, पर व्यूज फिर भी बहुत ज़्यादा करिएगा प्लीज़ प्लीज़। शेयर लाइक शेयर कर लीजिए।